कुछ काम है नहीं यार अपने को, क्या गेम खेलने का, व्लॉग शूट करने का, और क्या। कुछ भी करो, लाइक करो, शेयर करो और चैनल सब्सक्राइब करो। आपको आपके फ़ोन की कसम, लैपटॉप की कसम, आपको अपने गेमिंग पीसी की कसम, गेमिंग लैपटॉप की कसम, सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। कुछ भी करो, मैं बोल रहा हूँ तुमको। टाटा। हाँ तो भाई लोग, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे। पहली बात तो सॉरी यार, 26 मई का व्लॉग नहीं आ सकता क्योंकि मैं बाहर गया था। और आप बोलोगे कि भाई बाहर गया तो उसका व्लॉग शूट कर लिया था। पर यार अभी बाहर का मुझे थोड़ा एक्सपीरियंस नहीं है, थोड़े मुझे मतलब शायद जैसे हो रहा था, तो मैंने कैमरा निकाला नहीं, मतलब फ़ोन निकाला नहीं। तो ऐसे ही आ गया, मैं सब काम निपटाया था। वो क्या, मैंने पहले बोला था ना आपको कि मेरे मामा कंप्यूटर के कंपोनेंट्स, मतलब कंप्यूटर गेमिंग बना रहा है, गेमिंग कंप्यूटर बना रहा है। तो वो डिलीवरी दो पार्ट्स में आया था, एक में कैबिनेट आया था और दूसरे में सब कंपोनेंट्स आने वाले थे। तो वो तो आ गया, अपना कैबिनेट तो आ गया, कंपोनेंट्स नहीं आ रहे थे, वो आउट ऑफ डिलीवरी दिखा रहा था। तो पूरा दिन उसमें ही चला गया, उसके डिलीवरी निकल रहा तो तो भी आ नहीं रहा था। और पूरे वाले को कॉल कर रहा तो वो उठाए नहीं। तो कहीं से भी उसका नंबर निकाला, उसको कॉल करके फिर मैं उसके क्या बोलते हैं उधर गया, जो होता है ना उसका गोडाउन, वहाँ पे गया मैं। तो वहाँ पे जाके सब उसको बोला भी तू यार डिलीवरी किया करो यार, एक दोनों साथ में ही आउट ऑफ डिलीवरी हुए थे, तो एक डिलीवर हो गया, एक नहीं हुआ। ऐसा था। फिर दिन चला गया था और कुछ नहीं। डील लेके आ गए, फिर सब मॉनिटर ओपन किया, फिर सब क्या बोलते हैं, सब मैनुअल पढ़े कि हमारा पहली बार था इसलिए मैनुअल पढ़ी। फिर देखा भी कौन सी चीज़ कहाँ पे आती है, वीडियो वीडियो देखा। फिर पीसी से स्टार्ट किया हमने, पर गलती वहाँ की, पीसी पहले से जो पावर सप्लाई होता है वो पहले नहीं लगाना था, पर हमने उधर लगा दिया कोई बात नहीं, पर वायर नहीं जा रहे थे किधर से भी, ऐसा प्रॉब्लम हुआ था। फिर एक एक करके सब चीज़ लगाई, ये सब चीज़ लगा दी। उसके बाद देखा तो यार अब मेरे मामा के पास जो डिस्प्ले थी उसका तो वो हम उसमें तो HDMI केबल सपोर्ट नहीं था, पर हमने ऑलरेडी मंगाई थी, वो आई नहीं थी हमारी। तो हमने उनकी जूनी डिस्प्ले में हमें लगाने का था हमको, पर उसमें पोर्ट नहीं था। तो मैंने बोला कि अभी रहने दो, इसमें आपके पास जो टीवी है ना 32 इंच का, उस पर लगाते, उसमें HDMI केबल है। फिर उसमें मुझे वो चीज़ याद नहीं आई कि जो डिस्प्ले में तुम कनेक्ट करके जब विंडोज़ इंस्टॉल करोगे ना, तो वो विंडोज़ उसी का ही सब ले लेगा। फिर वो टाइम तो सब चल गया। फिर दूसरे दिन जब डिस्प्ले आई ना, सुबह को मेरे डिस्प्ले आ गई थी, मतलब कि हाँ डिस्प्ले आ गई, आज डिस्प्ले आ गई थी। तो डिस्प्ले तो आ गई, फिर उसमें कनेक्ट करके देखा ना, तो जो रिजोल्यूशन है वो कम ही हो। डिस्प्ले जो वो डिस्प्ले में रिजोल्यूशन था वही हो, और स्क्रीन बड़े हुए नहीं, छोटी की छोटी स्क्रीन रहे। वो प्रॉब्लम हुआ। फिर से हमने वो डिस्प्ले में कनेक्ट करके जो नई आई थी उसमें कनेक्ट किया, और फिर से विंडोज़ हमने इंस्टॉल किया, फिर जगह स्टार्ट हुआ। फिर से एपिक गेम्स डाला, रॉकस्टार गेम्स डाली, वैलोरेंट डाली। वो देखेंगे अभी, उनका तो काम ख़त्म हुआ। हाँ फिर मेरे पे आते हैं अभी, जो मैंने लास्ट व्लॉग में जिन्होंने देखा होगा, अमेजोन ने जो मुझे बड़ा बॉक्स भेजा था, उसमें मैंने एक कूलिंग पैड मंगाया था और एक गेमिंग माउस और कीबोर्ड का कॉम्बो मंगाया था। वो सबसे बढ़िया चल रहा है। कूलिंग पैड तो मस्त चल रहा है, पर जो कूलिंग पैड मैंने मंगाया था ना, लाइटिंग क्या हो गया, जो कूलिंग पैड मैंने मंगाया था ना वो तो बढ़िया चला है, पर जो गेमिंग माउस और कीबोर्ड का कॉम्बो था उसमें मज़ा नहीं आ रही यार, पता नहीं क्या है। कीबोर्ड तो बहुत बड़ा लग रहा है मुझे, और माउस जो गोल्ड प्लेटेड वाला है, तो साइड में जो ऐसी वाली उंगली होती है ना, जो वाले हम ऐसे पकड़ते हैं ना माउस, 1 मिनट माउस ऐसा पकड़ते हैं, तो ये अंगूठा और जो ये होता है ना, ये और अंगूठा, तो वो गोल्ड प्लेट वहाँ पे छप रही है, मतलब उसका कलर निकल रहा है। वैसे जो माउस बहुत क्या बोलते हैं, भारी माउस है। तो मैंने दूसरा मंगाया है, कीबोर्ड और माउस दोनों अलग अलग से मंगाया अभी। कीबोर्ड मैंने ईवो फॉक्स का मंगवाया है, और माउस मैंने रेड गियर का मंगवाया है, A15। उसकी DPI भी ज़्यादा है और वो अच्छा है, मतलब बजट में भी है और अच्छा है। देखते हैं वो कल आएगा। अभी ये दोनों को मैंने रिप्लेसमेंट के लिए भेजा है, ऐसे तो रिटर्न लेता नहीं है साले, दुखे लोग।
रिप्लेसमेंट करूँगा, फिर नया प्रोडक्ट नया आएगा, उसको रिटर्न करूँगा, फिर जाकर रिफंड आएगा। बाकी तो सब बढ़िया चल रहा है। कूलिंग पर तो बढ़िया है, वो भी नहीं करेंगे हम। आवाज़ भी नहीं आ रही है, कूलिंग भी मस्त हो रही है। उसका जो हाइट है ना स्टैंड रखने वाला, वो भी मस्त है एकदम, तो उसका मज़ा आ रहा है। तो कीबोर्ड माउस का देखते हैं, वो भी पसंद नहीं आया तो कन्फ्यूजन हो जाएगा मेरे को यार, क्या करूँ क्या नहीं। आप लोग कमेंट में मुझे बताना कि कौन सा कीबोर्ड माउस लूँ, अगर ये पसंद ना आए तो। तभी आएगा कल, मैं उसका कल व्लॉग करके आपको परसों अपलोड हो जाएगा। मतलब मेरा कैसा सिस्टम है, जब मैंने स्टार्ट किया था ना, तभी मैंने एक दिन पहले या एक दिन बाद, मुझे याद नहीं कब से व्लॉगिंग, जैसे कि मैंने 1 तारीख को स्टार्ट किया, और फॉर एग्जांपल मैंने 1 तारीख को स्टार्ट किया तो मैंने वो 2 तारीख को अपलोड किया, वैसा किया था मैंने। तो मुझे अभी समझ में आया, मुझे ऐसा करना चाहिए था कि 2 दिन या 3 दिन के व्लॉग शूट करके मुझे डालने चाहिए थे, कि अभी मुझे तकलीफ हो रही है। तकलीफ तो ऐसे हो नहीं रही कुछ ज़्यादा, कुछ काम है नहीं यार अपने को, क्या गेम खेलने का, व्लॉग शूट करने का, और किया। तो देखते हैं कल आए उसके बाद माउस और कीबोर्ड कैसा चलता है, सेटिंग करेंगे। गेमिंग बढ़िया चल रही है हमारी। लाइक कर दो यार, शेयर कर दो चैनल को शेयर करो, हाँ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, कमेंट करो, सब कर दो, सब हो जाना चाहिए। यार लाइक शेयर कमेंट नहीं करता, सपोर्ट करो थोड़ा, मुझे तो थोड़ा उत्साह है भी, वीडियो बनाऊँ मैं, गेम खेलूँ। यार तुम लोग भी नया नया यूट्यूबर तो कैसे करने का, सपोर्ट नहीं करने का यार। ये सब जो अभी सब मिलियन में पहुंचे, वो तो नए नए आए थे, तो जैसे नहीं भी चलो भाई एक दिन हुआ सब्सक्राइबर बढ़ गए। उन लोगों ने उन लोग को भी तुमने सब सपोर्ट किया होगा ना, तो मुझे भी सपोर्ट करो यार। चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अभी बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखना।